Hello all. So in last session we had already discussed laws of conservation of mass, law of finite proportion and deep law of multiple proportion. Law of conservation mass, if we revise it, definitely we can get that it states that matter cannot be created nor destroyed. So number of, particularly we can say in other words also, for conservation of mass, that total weight of the reactants that is equal to total weight of products. That we have already taken one example in this only also. And the second law we have discussed, law of definite proportion. In definite proportion it was given by Joseph Proust, and it states that a given compound always contain same proportion of elements by weight. Same proportion elements of by weight. And the last one we had discussed, that law of multiple proportions, which was proposed by John Dalton in 1803, that if two elements can combine, if two elements can combine to form more than one compound, then the masses of one elements that combined with the fixed mass of the other element and the ratio of small whole number. We have taken many examples into it, right? And we had already discussed carbon monoxide, carbon dioxide, and compounds are forming from nitrogen and oxygen. That is also we had discussed. Okay, so you might have solved all the questions of the assignment. So let us move to our today's session with fourth law of chemical combinations, that is known as Gay-Lussac's law of gaseous volumes. So from the name of the scientist we can very well say that it was law was given by law was given by Gay-Lussac only. Gay-Lussac, it's a French scientist, in 1808. See, 100 years before what they had done. They have experienced, they have experimented many things, and they are going through the very tough times at that time because limited number of resources. Nowadays we can go and Google it. We can do many searches, we YouTube it, so YouTube में जाके देख लेते हैं हम, कुछ भी हो सकता है. सो डेफिनेटली वी कैन डू मैनी थिंग्स नाउ एंड वी कैन डू वंडर्स नाउ बिकॉज वी हैव टेक्नोलॉजी. एट दैट टाइम द टेक्नोलॉजी एट नॉट पर, बट स्टिल दे हैव वर्कड वेरी हार्ड एंड दे हैव गिवन मैनी काइंड ऑफ लॉज टू अस. दैट्स वाई वी नो वॉट इज केमिस्ट्री एंड वॉट आर द केमिस्ट्री एंड वॉट इज केमिस्ट्री इन माइक्रो लेवल ऑल्सो. Okay, what did he say that when gases combine? What did he say that when gases combine or they are produced? In chemical reaction, they are produced in chemical reaction, they do so in a simple ratio. They do so in a simple ratio by, now here what is this gaseous volume? So that is simple ratio by volume are at, definitely some condition has to be applied, same temperature and pressure. So once again we read it, when gases combine or they are produced,
when chemical reaction is taking place, they do so in a simple ratio by volume. अभी तक हमने देखा है अगर सिंपल रेशियो फिक्स रेशियो दैट इज बाय मास, नाउ दिस इज बाय वॉल्यूम, दे आर एट सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर. सो लेट अस टेक वन एग्जाम्पल, सिंपल वाटर, वी नो दैट हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन व्हेन दे कंबाइन एंड फॉर्म वाटर, करेक्ट. Suppose here we have taken 100 ml because this is H2 hydrogen definitely and plus oxygen, so here we have taken 50 ml. So water what we are getting that is 100 ml because the molecules is going to be definitely mixed with the hydrogen molecule. They are going to fixed into the particular vacancy of the molecule. So the volume of this hydrogen and oxygen which combine and bear a simple ratio here, what is the ratio? This is double. So ratio of hydrogen to oxygen, that is hydrogen is 2 oxygen 1, so that is 2 gem 1. This is the ratio. Okay, so Gay uses this discovery of integer ratio in volume relationship is actually the law of definite proportion by volume. So we can say that actually this is law of definite proportion by volume. This is Gay-Lussac's law of gaseous volume. Right? The law of definite proportion, we know that it was with respect to mass. But the Gay-Lussac's law was explained properly by the work of Avogadro in 1811. 1811 में जब एवोगैड्रो ने ये ढूंढा, इसके बाद का लॉ हम पढ़ेंगे तो मालूम पड़ जाएगा. तो उसके बाद ये गे ल्यूसेक का लॉ है वो एक्सप्लेन हुआ प्रॉपरली. दैट्स वाई सबसे पहले जो लॉ ऑफ डिफाइनेट प्रोपोर्शन बाय मास था उसके बाद ये वॉल्यूम आया. दैट्स वाई उसके बाद उसको हम कंसिडर करके चलते हैं. सो दिस इज गे ल्यूसेक्स लॉ ऑफ गैसियस वॉल्यूम. होप यू हैव अंडरस्टूड इट. सिंपल है, कुछ नहीं है, ज़्यादा सोचना नहीं है. ओके okay. सिंपल एक लॉजिक करके ये उसका स्टेटमेंट और एग्जाम्पल आपको याद रखना है. दैट्स इट. ओके नाउ नेक्स्ट दैट इज नेक्स्ट लॉ, फिफ्थ वन, विच इज एवोगैड्रोस लॉ. एवोगैड्रो लॉ. अभी देखा हमने, इन 1811 ही प्रपोज दैट इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस, व्हाट ही प्रपोज, इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस, दोनों अगर गैसेस हम ले रहे हैं, सब गैसेस की बात हो रही है, वॉल्यूम ऑफ गैसेस एट कंडीशन सेम टेम्परेचर सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर शुड कंटेन, दे शुड कंटेन इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस दैट शुड बी इक्वल टू इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स. सो एवोगैड्रो मेड अ पर्टिकुलर डिस्टिंक्शन. डिस्टिंक्शन मीन्स डिफरेंस बिटवीन एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स विच इज क्वाइट अंडरस्टेबल नावडेज. दैट्स वाई वी कैन से वॉट इज एटम एंड वॉट इज मॉलिक्यूल प्रॉपरली.
We can differentiate what is atom, what is molecule, right? So he has given many things. He has given our atomicity. So the word comes that is called atomicity. He has discovered and he has given many atomicity from it. Atomicity. What is atomicity? Atomicity is number of atoms present in a molecule. एक मॉलिक्यूल के अंदर जितने नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट है दैट इज कॉल्ड इट्स एटोमिसिटी. इट्स अ केमिकल प्रॉपर्टी, राइट? एटोमिसिटी आगे चल के आएगा. ओके, नाउ व्हाट आर द एग्जांपल? सपोज लेट अस से फॉर एन एग्जांपल O2. ऑक्सीजन है वो कभी अकेला है, वो एग्जिस्ट नहीं करता. हाइड्रोजन है कभी अकेला एग्जिस्ट नहीं करता. दैट्स व्हाई वी आर राइटिंग लाइक दिस दैट O2. सो टू, सो उसका एटोमिसिटी क्या हो गया? O2. सो इट्स डायटोमिक, इसकी वैलेंसी 2 है. 2 माइनस 2 प्लस, दैट इज अनदर डिफरेंट थिंग, बट दैट इज O2, सो इट इज डायटोमिक. सपोज ओजोन ले लेते हैं O3, तो इसकी एटोमिसिटी क्या आ जाएगी? दैट इज ट्राइटोमिक. अंडरस्टूड? दिस इज कॉल्ड atomicity. Now if we consider again water molecule, we see that agar ek particular box ke andar box ki baat kare hum, right? This is hydrogen, this is also hydrogen. If we are taking one more for oxygen, this is for oxygen. So water ek box mein milega, right? If let us consider that in hydrogen, one volume of hydrogen कोई molecules है अंदर particular present है, और यहां पे भी ये hydrogen में भी है because H2 लिखते हैं. ये दोनों में same number of molecules है वो present है, as well as oxygen में भी. समझ रहे हो? Suppose H2 molecule इसके अंदर 4 H2 molecules present है, तो इसमें भी 4 होंगे और इसमें भी 4 होंगे. So, जब ये दोनों कंबाइन करते हैं तो इसमें जब मॉलिक्यूल्स मिलते हैं, दैट इज टोटल ऑफ दिस. यानी ये वन वॉल्यूम है, ये भी वन वॉल्यूम है और ये भी वन वॉल्यूम है. तो यहां पे टोटल कितने मिलेंगे? 2 वॉल्यूम ऑफ H2O, बिकॉज ये वन और ये वन, तो ये हो गए हमारे 2 वॉल्यूम ऑफ H2O. दिस इज कॉल्ड एवोगैड्रो लॉ. हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन वी नो दैट दे आर कंसिडर एज डायटोमिक. एवोगैड्रोस दिस प्रपोजल वॉज पब्लिश्ड इन फ्रेंच जर्नल दैट इज कॉल्ड जर्नल दे फिजिड्यू. 1811 में जो प्रेजेंट किया उसने, दैट इज जनरल दे फिजिड्यू में बताया. सो दिस इज एवोगैड्रोस लॉ. आपको सिर्फ स्टेटमेंट याद रखनी है, एटोमिसिटी की डेफिनेशन याद रखनी है और एक एग्जांपल याद रखना है. ईच वॉल्यूम ऑफ गैसेस एट सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर शुड कंटेन इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, दैट्स इट. इन दोनों का टोटल करोगे तो जहां पे जो फॉर्मूला बनेगा, जो पर्टिकुलर कंपाउंड जनरेट होगा, इट हैज डेफिनेटली सेम नंबर ऑफ टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ द रिएक्टेंट, दैट्स इट. सो दिस इज एवोगैड्रोस लॉ. सो हियर लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशंस आर फिनिश्ड.
So let us move to our, we can say that one more new system of chemical philosophy that is called Dalton's atomic theory. Okay. Let us say John Dalton's atomic theory. John Dalton in 1808, this he has published, मैंने बात की जैसे इन 1808, इन 1808 अ न्यू सिस्टम, अ न्यू सिस्टम ऑफ केमिकल फिलोसॉफी, न्यू सिस्टम ऑफ केमिकल फिलोसॉफी ही हैज पब्लिश्ड, इन विच ही हैज पब्लिश सम पोस्टुलेट्स ऑफ इट. सो लेट अस डिस्कस सम पोस्टुलेट्स ऑफ डेल्टन. वॉट ही इज टेलिंग एंड वॉट ही हैज प्रपोज्ड, लेट अस consider it. First point, first postulate he has considered that all the atoms, or let us start with the matter only, matter consists of indivisible atoms. यानी matter जो है उसको हम कभी divide नहीं कर सकते, ऐसा डाल्टन ने बोला. Consist of इनडिविजिबल एटम्स, राइट? वी कैन नॉट डिवाइड इन टू दैट पर्टिकुलर एटम को हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं, लेकिन नाउ डेज वी कैन डिवाइड डेफिनेटली. सब एटॉमिक पार्टिकल्स आर देयर, सो वी आर गोइंग थ्रू इट, डेफिनेटली विल लर्न इट. ओके, सो सेकेंड व्हाट ही हैज टेलिंग, वॉट इज टेलिंग दैट ऑल द एटम्स ऑफ गिवन एलिमेंट, ऑल दी एटम्स, ऑल दी एटम्स ऑफ गिवन एलिमेंट्स हैव आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज एंड आइडेंटिकल मास. Identical properties and identical mass. Definitely fixed ratio में ही होता है, so they have identical properties and identical mass. कहने का मतलब ये है, right, कि अगर हाइड्रोजन एक एलिमेंट है, ऑक्सीजन एक एलिमेंट है, नाइट्रोजन एक एलिमेंट है, सो ऑल दीज एलिमेंट्स दे हैव डिफरेंट, दे हैव पर्टिकुलर डिफरेंट आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज एज वेल एज आइडेंटिकल मास. आइडेंटिकल मास डेफिनेटली हाइड्रोजन का मालूम है हमको कितना है, दैट इज वन यूनिट. अगर हम ऑक्सीजन की बात करें तो 16 एटॉमिक मास है, नाइट्रोजन की बात 14, तो दे हैव आइडेंटिकल मास, सो दे हैव आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज. इट बिहेव्स डिफरेंटली, इट रिएक्ट्स डिफरेंटली. So all the atoms of given elements have identical properties and identical mass. Okay, number three, that is atoms of different elements, atoms of different element डिफर इन मास. अभी हमने बात की, डिफर होगा हाइड्रोजन का अलग होगा, क्लोरीन का अलग होगा, सो दे डिफरेंट इन मास. नंबर फोर, कंपाउंड्स आर फॉर्म्ड,
compounds are formed when compounds are formed when atoms of different elements कंबाइन, कैसे होता है कंबाइन? कंबाइन इन फिक्स रेशियो, तभी फॉर्मेशन होगा। फिक्स रेशियो में हुआ तो, वेरिएबल होगा तो होगा नहीं। सो दिस इज अवर फोर्थ। कंपाउंड्स कभी फॉर्म होते हैं कि जब एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स दे कंबाइन इन फिक्स रेशियो, देन एंड देन ओनली द रिएक्शन में टेक्स प्लेस एंड कंपाउंड्स आर फॉर्म। सो दिस इज अवर फोर्थ postulates. Let us consider the fifth one. Chemical reaction involve in reorganization of atoms. Fifth one. Chemical reaction involve in This is the word reorganization of atoms. जब भी दो particular elements है वो react करते हैं तो atoms है definitely उसके change होते हैं, size change नहीं होती है but organized होते हैं। अगर उसकी particular कोई अंदर रिएक्शन के अंदर डेफिनेटली मॉलिक्यूल से उसको काइनेटिक एनर्जी मिलेगी, काइनेटिक एनर्जी की वजह से जो भी इंटरमोलिकुलर स्पेस है उसमें कोई चेंज होगा। दो पर्टिकुलर रिएक्शन है तो उसके अंदर दो पर्टिकुलर एटम है वो मिक्स होंगे तो रीऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है अंदर का थोड़ा चेंज होगा। जैसे कि NaCl है तो NaCl का अगर 3D स्ट्रक्चर हम देखें तो Na plus Cl minus, Na plus Cl minus, तो दिस इज क्रिस्टल स्ट्रक्चर, वी नो दैट इट्स अ क्रिस्टल स्ट्रक्चर। सो रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ एटम्स की जहां पे जगह है वहां पे डेफिनेटली वो उसकी जगह है वो ऑक्यूपाई करेगा। अगर एक हम रेगुलर बेसिस पे ले लेते तो शुगर सॉल्यूशन की बात करते हैं तो शुगर सॉल्यूशन में शुगर है विच इज सॉलिड बट जब वो पानी के अंदर घुल जाती है तो क्या हो जाता है, डेफिनेटली लिक्विफाई हो जाती है। लिक्विफाई हो जाती है तो कैसे हो जाती है, डिजोल्व हो जाती है तो कैसे हो जाती है, तो डिजोल्व होती है बिकॉज इट्स जो पर्टिकुलर उसके जो मॉलिक्यूल्स है उसके एटम है वो वाटर की जो स्ट्रक्चर है, वाटर का जो स्ट्रक्चर है वाटर के स्ट्रक्चर के अंदर पर्टिकुलर जो स्पेस होती है वो स्पेस के अंदर प्रॉपरली फिट हो जाते हैं। और जब तक हम उसको अंदर डिजोल्व करते रहेंगे सेचुरेटेड सॉल्यूशन बना दिया, उसको गर्म किया, उसको गर्म करने के बाद और हम अंदर डिजोल्व कर सकते हैं बिकॉज इट गेट्स काइनेटिक एनर्जी। गर्म टेम्परेचर इंक्रीज किया तो काइनेटिक एनर्जी मिली तो काइनेटिक एनर्जी की वजह से मॉलिक्यूल्स है इट मूव्स फास्टर तो जहाँ पे भी जगह मिलेगी अंदर स्पेस में वहाँ पे वो फिट होने की ट्राई करता है। सो दिस इज कॉल्ड रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ एटम्स। ओके सो सिक्स्थ वन दैट इज कॉल्ड एटम्स आर नाइदर बी क्रिएटेड और डिस्ट्रॉयड। एटम्स आर नाइदर बी क्रिएटेड nor destroyed in chemical reaction. Chemical reaction में हम atoms को ना तो create कर सकते हैं ना तो destroy कर सकते हैं, simple as that. एक form में से दूसरे form में उसको सिर्फ हम convert कर सकते हैं। ये दो atoms को mix किया, अगर वो गैसियस है तो लिक्विफाई हो सकता है, अगर प्रेशराइज किया तो कुछ हो सकता है, या फिर सॉलिड है तो सब्लिमेशन हो गया तो गैस में कन्वर्ट हो गया। सो दीज काइंड ऑफ रिएक्शंस में टेक प्लेस तो दिस इज दे कांट और वी कैन से दे आर नाइदर बी क्रिएटेड और डिस्ट्रॉयड। ओके एंड लास्ट वन दैट सेवन दैट इज डाल्टन्स थियरी इट कूड एक्सप्लेन
it could explain laws of chemical combination. Right? It could explain laws of chemical combination. जो हमने पांच पढ़े वो एक्सप्लेन कर सकते ऐसा डाल्टन ने बोला था. सो ये सब जो था सातों सात सातों उसने जब पोस्टुलेट्स बताए कि एट दैट टाइम इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन दे वर नॉट डिस्कवर्ड. दैट्स व्हाई हियर व्हाट ही हैज मेंशन दैट फर्स्ट वन मैटर कंसिस्ट ऑफ इनडिविजिबल एटम्स. तब उसने जब बोला था तब इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन को ढूंढा नहीं गया था. सो एट दैट टाइम दे आर नॉट बोल सकते हैं कि उनको कुछ मालूम नहीं था. तो उसने ये बता दिया उसके पॉस्टुलेट में कि इनडिविजिबल एटम्स. लेकिन उसके बाद थॉमसन ने एंट्री मारी. थॉमसन के बाद गोल्डस्टीन ने मारा. देन लास्ट 31 के आसपास जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन ढूंढा. सो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन ये ढूंढने के बाद राइट तो मॉडर्न एटॉमिक थियरी भी आई. सो उससे पहले देर आर सम ड्रॉबैक्स. उसके जब ड्रॉबैक्स हैं जो डाल्टन थियरी जो उसमें से सीख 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 के मॉडर्न एटॉमिक थियरी बनी. सो लेट अस डिस्कस द ड्रॉबैक्स कि कहाँ पे थोड़ा गलत हो गया और नावडेज वो कहाँ पे थोड़ी गलत हो गई है. तो उसको हम शायद थोड़ा सा डिस्कस कर सकते हैं. नंबर वन ड्रॉबैक जो है ही कुड एक्सप्लेन लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन बट कुड नॉट एक्सप्लेन लॉ ऑफ कंबाइनिंग वॉल्यूम. सो फर्स्ट ड्रॉबैक इज कुड नॉट एक्सप्लेन लॉ ऑफ कंबाइनिंग वॉल्यूम. ओके सेकेंड ड्रॉबैक जो है दैट इज ही कुड नॉट एक्सप्लेन व्हाई एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स हैव डिफरेंट वैलेंसीज. देखा ना एटोमिसिटी सबकी अलग होती है. सो डिफरेंट वैलेंसी क्यों है. सो एट दैट टाइम ही कुड नॉट एक्सप्लेन. सो वी कैन से दैट कुड नॉट एक्सप्लेन Why atoms of different elements have different mass or different valences? उसने तब ये नहीं ढूंढ पाया था कि ऑक्सीजन की वैलेंसी है वो 2 ही है राइट. क्लोरीन है वो -1 ही है लाइक दिस. सो ही कुड नॉट एक्सप्लेन व्हाई एटम्स और डिफरेंट एलिमेंट्स है डिफरेंट वैलेंसीज. नंबर 3 ही कुड नॉट एक्सप्लेन व्हाई एलिमेंट्स कंबाइंड टू फॉर्म कंपाउंड एटम्स. थर्ड वन कुड नॉट एक्सप्लेन Why elements combine to form compound atoms? Drawback सिर्फ याद रखने हैं आपको. And He failed to explain that if atoms are combining, then what kind of forces of attraction are present into it? Number 4, failed to explain forces of attraction between the atoms. कौन से अंदर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है जिसकी वजह से अंदर वो पर्टिकुलरली बाउंड है
वो एक्सप्लेन नहीं कर पाया। और दूसरा बहुत सारे हैं, अल्टीमेट पार्टिकल्स के भी है, बट हमको ये सिर्फ ये चार याद रखने हैं। फर्स्ट, ही कुड नॉट एक्सप्लेन लॉ ऑफ कंबाइनिंग वॉल्यूम, कुड नॉट एक्सप्लेन व्हाई एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स हैव डिफरेंट वैलेंसीज, ही कुड नॉट एक्सप्लेन व्हाई एलिमेंट्स कंबाइन टू फॉर्म डेफिनेट कंपाउंड एटम्स, एंड फेल टू एक्सप्लेन फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन। इफ एटम्स आर कंबाइनिंग देन व्हाट काइंड ऑफ फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द एटम्स। सो दीज आर द ड्रॉबैक्स ऑफ डाल्टन्स एटॉमिक थियरी। इसके बाद इसके ऊपर से अभी मॉडर्न एटॉमिक थियरी आई, मॉडर्न एटॉमिक थियरी विच इज नॉट इन योर एनसीईआरटी बुक, जस्ट आई एम गिविंग यू द ब्रीफ आइडिया। ओके, मॉडर्न एटॉमिक थियरी, उसका बेस जो है वो डाल्टन एटॉमिक थियरी के ऊपर ही है। मॉडर्न एटॉमिक थियरी, एटम कंसिस्ट ऑफ इवन स्मॉलर पार्टिकल्स विच आर नोन एज सब एटॉमिक पार्टिकल्स, क्योंकि अभी हमने ढूंढ लिया है व्हाट इज इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। सो सब एटॉमिक पार्टिकल्स है वो डिवाइड, डेफिनेटली एटम को डिवाइड कर सकते हैं इनटू सब एटॉमिक पार्टिकल्स, दैट इज प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन एंड न्यूट्रॉन, राइट? ओके, एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट मे नॉट बी सेम, एंड द कॉन्सेप्ट ऑफ आइसोटॉप्स वॉज गिवन। कई बार ऐसा होता है कि एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट मे नॉट बी सेम, सो आइसोटॉप्स वॉज गिवन। सो वॉट इज आइसोटॉप? 9th स्टैंडर्ड में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, फिर से इसको हम एक्सप्लेन करते हैं। वॉट इज आइसोटॉप? सिंपल बोला जा सकता है कि दे हैव सेम एटॉमिक नंबर, द एलिमेंट सेम एटॉमिक नंबर बट डिफरेंट एटॉमिक मास, और वी कैन से मास नंबर। वन एच वन, इसमें ये जो है दैट इज मास नंबर, एंड दिस इज एटॉमिक नंबर। इसको हम बोलते हैं राइट, वन एच वन, उसके बाद आता है वन, दिस इज मास नंबर, डिफरेंट है सो ये हो जाएगा टू एच वन, ये हो जाएगा थ्री एच वन। इसका जो नाम है दैट इज कॉल्ड प्रोटियम, याद है कि भूल गए? दिस इज कॉल्ड प्रोटियम, दिस इज ड्यूटेरियम, एंड दिस इज ट्रिटियम, राइट? इससे बहुत सारे आइसोटॉप्स है। सो मॉडर्न एटॉमिक थियरी दिस पर्टिकुलर आइसोटॉप्स डेफिनेशन और आइसोटॉप्स ऑफ फंड। ऐसे ही जैसे आइटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स में भी सेम, बट कॉन्सेप्ट ऑफ आइसोबार वॉज गिवन। सो अगेन आइसोटॉप्स के बाद आएगा आइसोबार। दे हैव सेम मास नंबर बट डिफरेंट एटॉमिक नंबर। एग्जाम्पल्स कोई दे सकते हैं? सो कैल्शियम एंड आर्गन, कैल्शियम है उसका मास 40 है, ये 20 है, ये 40 है, आर्गन है वो 18 है। सो दीज टू आर डिफरेंट, सो दे आर नोन एज आइसोबार। ओके, अगेन एटम इज द ऑलवेज स्मॉलेस्ट यूनिट टेकिंग पार्ट इन द रिएक्शन। एटम्स मे नॉट कंबाइन इन सिंपल रेशियो। एटम्स ऑफ एलिमेंट्स मे चेंज इन टू अदर, जैसे फिजन रिएक्शन होता है,
एटम होते हैं वो एक एलिमेंट में से दूसरे एलिमेंट में चेंज, एटले यानी पर्टिकुलरली उसका जो पर्टिकुलर रिएक्शन है वो उसको चेंज कर सकते हैं। एक दो एलिमेंट के बीच में रिएक्शन तो होता है, लेकिन एक ही एलिमेंट में भी रिएक्शन होता है, जैसे इस कॉल्ड फीजन, न्यूक्लियर फीजन होता है। उसमें से बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है जब रिएक्शन होता है, तो फ्यूजन एंड फीजन। द मास ऑफ द एटम कैन बी कन्वर्टेड इन टू एनर्जी। जब भी हम कोई भी न्यूक्लियर एनर्जी, एटॉमिक बॉम्ब, एटॉमिक एनर्जी डेफिनेटली हम उसमें से जनरेट कर सकते हैं, राइट? सो दिस इज मॉडर्न एटॉमिक थियरी, जस्ट फॉर योर पर्टिकुलर नॉलेज ओनली, कि कैसे आया मॉडर्न एटॉमिक थियरी को, हम कैसे उसको अभी यूज कर रहे हैं हम, दैट्स इट। सो यू माइट हैव डेफिनेटली अंडरस्टूड द थिंग्स, एंड टुडे व्हाट वी हैड डिस्कस्ड, द टू पर्टिकुलर लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन एंड द डाल्टन एटॉमिक थियरी, इट्स ड्रॉबैक्स एंड मॉडर्न एटॉमिक थियरी। होप कि आपको समझ में आ गया होगा। नाउ जस्ट गो थ्रू द असाइनमेंट एंड ट्राई टू सॉल्व इट। ओके, थैंक यू वेरी मच।